हाय फ्रेंड्स। तो आज रजनी जी नोएडा से हमारे पास आए हैं ट्रीटमेंट के लिए। तो इनसे जानते हैं कि इनको क्या दिक्कत हो रही है और आपको कहाँ पे एग्जैक्टली पेन हो रहा है। हाय हम रजनी। एक्चुअली मेरे को 1 ईयर से प्रॉब्लम है बैक एक में। मैं एक्चुअली मेरा कंप्यूटराइज वर्क है। होल डे मेरा 12 to 13 आवर्स रहता है सिटिंग का। सो उसमें क्या है कि मैं एकदम से उठती हूँ तो मुझे बहुत प्रॉब्लम रहता है। उसके बाद मैं बेंड करती हूँ तो मतलब नहीं हो पाता मेरे से, बहुत प्रॉब्लम होता है बेंडिंग पीछे। में दिक्कत होती या है जब आप मॉर्निंग में उठते हो तब कैसा मॉर्निंग में भी बहुत पेन रहता है, बहुत स्टार्टिंग ज़्यादा। में स्टिफनेस होती स्टार्टिंग, है यस। या पूरे दिन ही रहती है पूरे दिन ही रहता ही है, मतलब मेंटली भी थोड़ा डिस्टर्ब रहती हूँ बैक एक की वजह से। ओके सो इसलिए तो ठीक है। मेरे को फिर किसी ने आपका बताया कि आप इनके हिमांशु कपूर हैं, सॉरी। सो वहाँ पे जाइए, आपको 100% रिलैक्स मिलेगा वहाँ पे। सो किसी के रेफरेंस से मैं यहाँ पे, मेरी एक्चुअली कज़न है, सो उन्होंने मुझे आपके बारे में बताया। ठीक है, तो आप लेट जाइए ना। तो फ्रेंड्स इनको एग्जामिन करते हैं। इनकी जो वर्टिब्रा है L4, ये जनरली फॉरवर्ड गई हुई है ड्यू टू रॉन्ग पोस्चर। तो इनको अब अलाइन करते हैं, फिर देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। हाथ ऐसे स्टमक पे रखते हैं, रिलैक्स लूज, रिलैक्स लूज, उल्टे लेट जाइए। रिलैक्स लूज छोड़ दो आप, लूज, रिलैक्स, डीप ब्रीथ। अब इनके नेक को अलाइन करते हैं। C1, रिलैक्स, रिलैक्स लूज। नहीं, अब लूज छोड़ दो। ठीक है, रिलैक्स लूज, बैठ जाइए, रिलैक्स लूज, फैन, बस लास्ट, रिलैक्स। हाँ जी, तो अभी कैसा लग रहा है आपको? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है एक्चुअली। आई फील बेटर। जो पहले एक्सपीरियंस था जब मैं आई थी और अभी ऐसा लग रहा है पूरा बॉडी ओपनली लग रहा है बिल्कुल। और स्टिफनेस कैसे लग रही है जो बैक में हल्का बैक में मतलब अभी मैं वही बोल रही हूँ कि एक बारी की विजिट में ही मतलब थोड़ा रिलैक्स हो रहा है। या अभी बहुत अच्छा है। तो आप जैसा देख रहे हैं कि आजकल सर्वाइकल, स्लिप डिस्क, बैक पेन की दिक्कत बढ़ती जा रही है। ये जनरली लॉन्ग पोस्चर में बैठने की वजह से हो जाता है। लॉन्ग पोस्चर में जब हम बैठते हैं तो हमारा पोस्चर ख़राब हो जाता है और हम गलत तरीके से बैठना स्टार्ट कर देते हैं। इसकी वजह से होता क्या है कि जो हमारी स्पाइन होती है ये जनरली बेंड कर जाती है गलत डायरेक्शन में या फिर रोटेट कर जाती है। इस रोटेशन की वजह से जो बीच में से नर्व्स आ रही होती हैं, ये जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो नर्व्स आ रही हैं इस पे प्रेशर आता है और इनकी सर्कुलेशन कम हो जाती है। सर्कुलेशन कम होने की वजह से जिस जगह पे ये सप्लाई कर रही होती हैं वहाँ पे पेन स्टार्ट हो जाता है। तो कैरोप्रैक्टिक सेशन इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि हम लोग जो रोटेशन आई होती है स्पाइन में इसको करेक्ट करते हैं। जब ये करेक्ट होती है यहाँ से प्रेशर हट जाता है और वो पेन ऑटोमेटिकली करेक्ट हो जाता है। और ये ठीक होने के बाद भी हमें रूटीन लाइफ में 3 से 4 महीने के अंदर एक सेशन लेना चाहिए ताकि ये बेटर रहे। और साथ में एक्सरसाइज प्रोटोकॉल्स भी होते हैं। एक्सरसाइज प्रोटोकॉल से ये रीऑकरेंस होने से बचता है। थैंक यू।